नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर जिलानी आज फिर आपके बीच। आज हम बात करेंगे एक प्राणायाम के बारे में जिसका नाम है अनुलोम विलोम। अनुलोम विलोम का मतलब क्या होता है? अल्टरनेट नॉस्ट्रल ब्रीथिंग। कैसे? इस तरीके से हम करते हैं। एक नॉस्ट्रल से नथौर से सांस को अंदर लेते हैं और दूसरे से बाहर निकालते हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं जो हम आपको बताएंगे। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि इसको करने का तरीका क्या है। हम सुबह को मॉर्निंग में इसको बैठकर 5 से 15 मिनट तक, स्टार्टिंग में आप 5 मिनट कर सकते हैं, 5 मिनट भी बहुत होगा, और हल्के हल्के अपना टाइम बढ़ा के 15 मिनट तक ला सकते हैं। 3-4 तरीके के पद्मासन होते हैं। आप किसी भी तरीके से, जिस तरह भी आप कंफर्टेबल महसूस करें उस तरीके से बैठ जाएं, लेकिन आपका शरीर बिल्कुल तना हुआ होना चाहिए। अब आप क्या करेंगे, जब भी आप शुरू करेंगे तो हमेशा राइट सीधे नथौर को बंद करेंगे और बाएं नथौर से सांस लेंगे। शुरुआत यहाँ से करेंगे आप, और जो आखिरी बंद करेंगे तब भी आप बाएं नथौर से ही एयर को बाहर निकालकर बंद करेंगे। इससे क्या होगा कि ये आप 5 से 15 मिनट तक जब करेंगे तो आप, अगर आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, तब आप अपने लंग्स में, फेफड़ों में ज़्यादा देर सांस नहीं रोकेंगे, तुरंत अंदर लेंगे और तुरंत बाहर निकाल देंगे। और ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम नहीं है तब आप क्या कर सकते हैं, सांस स्लोली 3 से 4 गिनती गिनने तक, जो वक्त लगता है इतनी देर में, पूरे अपने फेफड़ों में, लंग्स में सांस को भर लें, हवा को, और फिर नथौर बंद करके दूसरी साइड से इसको बाहर निकालें। यही प्रक्रिया आप 5 से 15 मिनट तक करें। 15 मिनट बहुत बेहतर है। इससे होने वाले फ़ायदे ये हैं कि अगर आपको पुराना नज़ला ज़ुकाम है जो ठीक नहीं हो रहा, दवाइयाँ लेते लेते परेशान है, या आपको एलर्जी है धूल से, इत्र से, सेंट से, और परफ्यूम वगैरह जो हैं, और फंगस हैं, जो भी चीज़ है जिससे भी एलर्जी है, आपको अगर एलर्जी है तो ये आपको 15 से 20 दिन में इससे आराम मिलना शुरू हो जाएगा, और इसको अगर कंटिन्यू करेंगे तो ठीक कर देगा। ये एक तरीके का परमानेंट इलाज है उसके लिए जो अस्थमा है जिस इंसान को, और जिसको जुखाम है, पुराना नज़ला ज़ुकाम रहता है, ठीक ही नहीं होता, दवाई लेता है आराम, फिर वैसी कहानी, और जिनको क्रोनिक ब्रोंकाइटिस है, मतलब फेफड़े घड़घड़ करते हैं, हर टाइम चेपा बनता रहता है, खांसता है, निकालता है वो, उनके लिए ये सबसे अच्छा इलाज है। इससे क्या होता है, जो हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता होती है वो बढ़ती है, और हमारे फेफड़ों की सांस भरने की क्षमता, कैपेसिटी जो है वो बढ़ जाती है, और जिसकी वजह से हमारे फेफड़ों में जो कमज़ोरी है वो दूर हो जाती है। जब ये कमज़ोरी दूर हो जाती है तो हमें नज़ले में छींकें आना, नाक बंद रहना, पानी बहना, ये बंद हो जाता है। साथ साथ जो खांसी आ रही है अस्थमा की वजह से या क्रोनिक ब्रोंकाइटिस की वजह से, वो भी ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा अगर आपको माइग्रेन की प्रॉब्लम रहती है, मतलब सर में दर्द रहता है हमेशा, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है, उसके लिए भी ये बहुत अच्छा इलाज है। अगर इसको आप 4-5 महीना लगातार करते हैं तो माइग्रेन की परेशानी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। और अगर आपको आर्थराइटिस है, गठिया है, तो गठिया के लिए भी इसका बहुत अच्छा इलाज है। आपको ब्लड प्रेशर की बीमारी है तो ब्लड प्रेशर को भी ये ठीक करता है। डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ को भी ये ठीक करता है। इसके अलावा आपके दिल को मजबूत करता है, खून के दौरान को बढ़ाता है। और सबसे अच्छी बात जो है वो ये है कि अगर आपके सर के बाल गिर गए हैं, जो हम सांस लेते हैं पूरी फुल ऑक्सीजन जाती है हमारे लंग्स में, पूरी बॉडी में वो ऑक्सीजन फैल जाती है। अगर आपके सर के बाल गिर रहे हैं या गिर गए हैं और आप ये करते हो, तो मुझे उम्मीद है आपका 5-6 महीने में सर के बाल निकल आएंगे, क्योंकि ये हेयर ग्रोथ को भी बढ़ाता है प्रॉपर ऑक्सीजन। और सबसे बड़ी चीज़ ये रही, ये पूरे शरीर को प्योर कर देता है। हमारे शरीर में 3 डोसाज होते हैं,
3 दोषास का मतलब, दोषास को कहते हैं इम्प्योरिटी, अशुद्धताएं, पित्ता, काफा और एक नाम और है, ये तीनों होते हैं। जब हम अनुलोम विलोम करते हैं तो ये इन तीनों अशुद्धताओं को शुद्ध कर देता है और एकसा कर देता है, जिसकी वजह से हमारे शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता, इम्यूनिटी बढ़ती है, रोगों से लड़ने की ताकत बढ़ती है। और उसके अलावा नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, क्रोनिक ब्रोंकाइटिस और आपका अस्थमा, आर्थराइटिस जो गठिया है, शुगर की बीमारी है, ये सारी बीमारियां ठीक हो जाती हैं। तो मेरी आप लोगों से ये राय है, अगर आप लोगों के बाल झड़े हुए हैं या कम हो गए तो कृपया करके इसको आप रोज़ाना 5 से 10 मिनट तक, और अगर आप 15 मिनट कर सकते हैं तो सबसे बेहतर है, इसको करें। ये आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी और ये बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है और बहुत सारे लोगों ने इसका इस्तेमाल किया है। कई बुज़ुर्ग लोगों से मैंने बात की जिनको माइग्रेन वगैरह था, उनका ठीक हो गया। तो मेरी आपसे ये राय है, आप इसको करें अगर आप इन परेशानियों से गुजर रहे हैं। और 70% लोग हिंदुस्तान में ऐसे हैं जिनको एलर्जी की बीमारी है। जो लोग बाहर रहते हैं, जॉब करते हैं, बाहर का खाना खाते हैं, उनको तो ये है ही। अगर आप 15 मिनट ये करेंगे तो आप बेहतर रहेंगे। ये मैंने कुछ बीमारियां बताई हैं, ये तो कम बताई हैं, इनसे भी ज़्यादा चीज़ों पे ये फ़ायदा पहुंचाता है। दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों से शेयर करें, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को लाल बटन है उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।